आज हम बनाने जा रहे हैं रोग प्रतिकारक शक्ति को बढ़ाने के लिए एक टेस्टी जूस। इसके लिए हम मिक्सर जार में कीवी डालेंगे। कीवी को हमने छील लिया है और छोटे पीसेस में कट कर लिया है। 20 से 25 पुदीने की पत्तियां हमने धोकर साफ कर लिए हैं, वो भी डाल देंगे। एक आंवला हमने इसे ग्राइंड कर लिया है। 20 से 25 तुलसी की पत्तियां, एक से 2 चम्मच एलोवेरा पल्प, स्वादानुसार नमक, चुटकी भर काली मिर्च और 300 ml पानी। अच्छी तरह से ग्राइंड करने के बाद इसे हम छान लेंगे। कीवी, आंवला और एलोवेरा में विटामिन सी होता है। तुलसी और पुदीना आपके डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा है। अपने पसंदीदा ग्लास में आप सर्व कर दें। तो लीजिए, तैयार है इम्यूनिटी बढ़ाने वाला जूस।